डेजर्ट है, आई डोंट नो, ये नया कलर आया है। बोल कवर खरीदा का? आई डोंट नो, कुछ नहीं खरीदा। वाओ, आज बहुत सुंदर है। आओ देखो इसको, इसमें स्टिकर नहीं मिला क्या? देखो पकड़ो। हाँ वो पकड़ लो, पहले पापा को पकड़। आओ ना इधर बैठो ना तुम इसके साथ, जाओ बैठो। पहले पापा को पकड़ो। अरे पकड़ा तो यार तुम, कमाल, मैं वीडियो तो बना रहा हूँ। अरे वाह रा, मस्त लग रहा है एकदम। हाँ चल, मम्मी को पहले पकड़ाई मैं। और ये श्रेयस की वजह से, पता है क्या बोल रहा है श्रेयस मेरे को? श्रेयस बोल रहा है अरे छोड़ो यार, क्या सॉरी यार, इधर उधर अब आए हैं तो लेके ही चलते हैं। तभी उस टाइम मैं उस टाइम उससे यही बात कर रहा था। मैं कह रहा था क्या करें, अब यहाँ से वहाँ चलें कि और का श्रेयस का सेम है बिल्कुल। तो तेरा कौन सा है? मेरा 15 है ना। अच्छा तेरा 15 है। चलो तो लेट्स स्टार्ट। ऑलराइट गाइस,